Thank you, Juhi. Now, hello everyone. My name is Chandni Arora and I am a CS by profession, so I know the phase you are going through. So, let's begin. I so wanted to have this interaction with all of you because I want to clear the doubts that you have because I have gone through the same phase. So, I want to clear the same phase jisse main aayi, so I don't want ki koi aur doubt jo kisi ke aaye, to at least complete ho. So, first come first, sabse pehle main chahti hu ki everyone who is watching this tutorial, first clap for yourself and congratulations that you have chosen a such a wonderful career for yourself. The both CA, CS as well as CMA, these are the courses that are so outstanding in our country and there is a reputation that is involved in this career. So, congratulations that you have chosen this step, you have stepped on the first step of the ladder. So let's move with the slide. And first thing I want to make it clear that I don't want this session to be very technical. I want ki this will be an interactive session and what I want that every doubt should be completed. Every doubt should be solved in this classroom only. And jab aap is ek ghante ke lecture ke baad wapis se baitho to aapke andar ek motivation ho. There is something that you have learned from this lecture. I don't want ki first ek simple sa lecture, boring sa lecture ho aur aap bhai suno aur chale jao. I don't want any of you to do that. Koi bhi chota doubt aa raha hai, you should ask me right in here. I am here to help you. I am not here to like give a bhashan or something. Theek hai? To ek main aapke saath ek normal interaction karne aayi hu. That's it. So, first thing, as I have seen in the poll, many of you have asked for English, many of you has asked for Hindi. So I would be taking English, okay? So I'll be taking English and I'll be covering everything that you have in your mind. Since jab main foundation level mein thi, there were plenty of questions that were coming in my mind ki, yaar MCQ kaise hoga? Timetable kaise banau? 12th tak to ho jata hai. Ab aake matlab lagta hai na ki yaar ye to bahut hi mushkil course sun liya hai. Mushkil kuch nahi hai. Sabse first thing jo mind mein aa rahi hai na, mushkil hai. Mushkil kuch bhi nahi hai. You are a grown up kid now. Actually you are a kid abhi. So you have to study. That's it. So jo bhi question abhi aapke mind mein aa rahe hain, same mere mind mein aaye the. And I want ki jo aapke mind mein aaye the, maine sab cover kar diya hai. So you don't need to have like in mind in anything. I have done it for you. Theek hai, chalo start karte hain with my concept. First thing, this particular tutorial, this today's tutorial is for specifically for foundation students. I have dealt with the students of foundation. I am taking lectures for foundation for almost around three years, so I understand their problems. I have gone through the same problem. Let's go. फर्स्ट थिंग, अब जो जो आपके माइंड में क्वेश्चन आते हैं रिलेटिंग टू दिस फाउंडेशन लेवल, क्या होता है, कैसे करना है, ये सब मैंने इसमें कवर कर दिए हैं. सक्सेस मंत्रा, टाइम कैसे मैनेज होगा, हाउ टू रिटेन द कॉन्सेप्ट, सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता था यही था, हाउ टू डू एमसीक्यू क्वेश्चंस, हाउ टू स्टडी द एंटायर सिलेबस, बड़ा ही सारा सिलेबस है, हाउ टू कवर दैट आई एम गोइंग टू एट दिस. स्टडी मटीरियल क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट दैट आई एम गोइंग टू कवर इन दिस लेक्चर इज हाउ टू स्टे मोटिवेटेड. Many of the students I have seen in my entire career and my entire like student life that people get demotivated like this. यार किसी ने कुछ बोल दिया ना, बस अब हम CS नहीं करेंगे, अब हम CA नहीं करेंगे, आज ही हम छोड़ देंगे और आज ही हम कोई और जॉब कर लेंगे. नो, यू शुड हैव अ पेशेंस की भाई नहीं, जो चूज किया है आई हैव टू गो टू द देर. सो आज मैं मोटिवेशन पे बहुत बात करने वाली हूँ. I want कि एक घंटे बाद आप सब जब जाओ बाहर तो अरे आज तो CS करके दिखाना है. Your mind should think like that. ठीक है, चलो. Success mantra. See, हर course के पीछे एक success mantra होता है. हर चीज के पीछे एक success mantra होता है. अगर मैं एक teacher बनना चाहती हूँ, there is a success mantra for that also. So in CS, CS and CMA, since आप एक first step पे हो, आप एक ladder के ऊपर एक first step पे खड़े हो, you are going to have reach the top of this लेटर. तो उसके लिए एक सक्सेस मंत्रा पहले से माइंड में होना चाहिए. अगर आप ये जो मैं जो छह चीजें लिखने जा रही हूँ ना, अगर आपने ये चीजें फॉलो कर ली, यू शुड नेवर गेट दिस लाइक डिस्ट्रैक्शंस, या फिर आपको लगता है ना कि नहीं छोड़ देंगे, पढ़ेंगे नहीं, कैसे पढ़ाई होगी, तो हम प्लेंटी ऑफ थिंग्स ये सारी ऐसे गायब हो जाएंगी. तो लेट्स हैव अ क्लियर गोल. द
the first thing jo mujhe aisa lagta hai being a student and being a professor in this field that people don't have a clear goal. Aaj aapne shuru kiya hai CS, aaj aapne shuru kiya hai CMA, you should stick to that. Agar aapne koi decision liya hai, agar aapko abhi bhi lagta hai ki that nahi ye aapke liye nahi hai, ya fir aapko lag raha hai nahi this is not for me, ye to zabardasti papa ne bola tha, ya mera ek friend tha na wo bhi kar raha tha to maine piche piche kar liya. जैसे भी किया एटलीस्ट हैव अ क्लियर गोल. अगर आपके माइंड में क्लियर गोल होगा कि हाँ मैंने चूज किया है, दिस इज माय राइट पाथ, दिस इज द करियर आई वांट टू टेक इट फर्दर फॉर माय लाइफ टाइम, दिस इज द थिंग. सो यू शुड हैव अ क्लियर गोल. स्टे कॉन्फिडेंट. आज के टाइम पे कॉन्फिडेंट क्यों बोल रही हूँ मैं, इफ समवन आस्क यू कि भाई आपने बेटा सीए क्यों किया, ठीक है, मेनी ऑफ यू सीए किया सीएस क्यों नहीं किया, सीएस किया सीए क्यों नहीं किया, देयर इज प्लेंटी ऑफ क्वेश्चंस दैट पीपल आस्क यू, रिलेटिव्स विल आस्क यू. यू शुड स्टे कॉन्फिडेंट दैट दिस इज द प्रोफेशन आई एम टेकिंग एंड दिस इज द प्रोफेशन आई विल टेक. आई वांट टू टेक दैट नेम, आई वांट टू टेक दैट वर्ड विद मी इन फ्रंट ऑफ माई नेम. तो यू शुड हैव अ कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस इन यू. स्टे पॉजिटिव बिकॉज द फोकस. मैं आपको ये सारी चीजें अभी इसलिए बता रही हूँ बिकॉज यू आर नॉट इन अ फर्स्ट स्टेज. ये जो टेक्निकल क्वेश्चंस हैं, हाउ टू डू दैट, हाउ टू सॉल्व एमसीक्यू, आई एम टेकिंग एवरीथिंग इन दिस सीरीज दिस ट्यूटोरियल, बट आई वांट कि जो बेसिक्स हो वो क्लियर हो बिकॉज सिंस यू आर ऑन अ फर्स्ट स्टेप द करियर ओरिएंटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं. तो बहुत अगर अपनी पर्सनैलिटी में ये बेसिक चीजें डेवलप कर लोगे देर इज नथिंग जो आप नहीं कर सकते. बिलीव मी आई हैव बीन अ स्टूडेंट, I have gone through the same phase and believe me that everything is possible. So stay positive. बहुत सारी negativity आएगी, बहुत सारे लोग बोलेंगे, बहुत सारे pull down करने की कोशिश करेंगे कि that you are not capable or this career is not, this career don't belong to you. There's n number of things. See, जब भी कोई आगे बढ़ता है, there is someone who is trying to pull him down. But हमें pull down नहीं होना है. पॉजिटिव रहना है, हर चीज में पॉजिटिव रहना है. रिजल्ट खराब है तब भी पॉजिटिव रहना है, अच्छा आया तब भी पॉजिटिव रहना है. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. इग्नोर नेगेटिव थॉट दैट इज कवर्ड इन दिस. कुछ भी नेगेटिव आ रहा है हमसे, नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, नहीं लाना, हम गायब कर दो, बिल्कुल गायब कर दो. यू शुड इग्नोर नेगेटिव थॉट्स. टाइम मैनेजमेंट आई एम नॉट टेकिंग दिस हियर बिकॉज इस नेक्स्ट स्लाइड में आई हैव मतलब एक्सप्लेन्ड इन दिस डिटेल. तो सक्सेस मंत्रा में टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है. सी, मेरे पास भी 24 आवर्स है, आपके पास भी 24 आवर्स है, मुकेश अंबानी के पास भी 24 आवर्स है. द डिफरेंस इज हाउ वी आर यूटिलाइजिंग इट, हाउ वी आर यूटिलाइजिंग दिस 24 आवर्स. आप कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं, मुकेश अंबानी कैसे कर रहा है. मैनेजमेंट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. एंड नेक्स्ट इज स्मार्ट स्टडी. सिंस 12th तक जो आप पढ़ते थे दैट वॉज हार्ड स्टडी, दैट वॉज ओनली स्टडी. नाउ हार्ड स्टडी सब खत्म, अब स्मार्ट स्टडी. ठीक है, चलो ये वाली आपको देख के क्लिप आर्ट समझ आ गया होगा. सिंस अब मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज पढ़ाने जा रही हूँ और जब मैं बताने जा रही हूँ दैट इज अवर टाइम मैनेजमेंट. जो मैंने आपको बोला टाइम मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है. अब जो भी आई होप कि द स्टूडेंट्स हु आर वॉचिंग मी माइट बी गिविंग देयर एग्जाम्स इन दिसंबर और इन द नेक्स्ट जून. सो द टाइम दैट इज रिमेनिंग इज वेरी लेस. You can think like the 4 months like go like this and you will never know ki exam aa gaye. Hamesha yahi hota hai ki jab aap start karte ho aapko lagta hai bahut time hai, par jab exam aate aate kabhi aap kahin chale jate ho, kabhi kisi ki shaadi aa jayegi, kabhi kya hoga ki trip ban jayegi, aapko bahar jana padega. There will be a plenty of things that will try to मेक यू अपार्ट फ्रॉम द स्टडी. बट आपको क्या करना है, आपको पढ़ाई हमेशा ध्यान में रखनी है. अब ऐसा नहीं कि खेलना बंद कर दो, घूमना बंद कर दो, ऐसा नहीं करना है, ऐसा कभी मत करना. यू शुड हैव अ टाइम मैनेजमेंट. टाइम यूज भी करो. 24 आवर्स यू हैव इन योर माइंड, इन योर हैंड. दिस इज योर यू कैन सी योर क्लिप आर्ट. 24 आवर्स है, आपको उस 24 आवर्स को इस तरीके से यूज करना है कि आप घूम भी लो, आप खेल भी लो, आप पार्टीज भी कर लो, आप अपनी शादी भी अटेंड कर लो, प्लस यू हैव टू स्टडी. ठीक है, अब स्टडी करने के लिए मैंने बताया टाइम मैनेजमेंट में स्मार्ट स्टडी होनी चाहिए. स्मार्ट स्टडी कैसे होगी, सबसे पहले कैलेंडर्स बनाओ, टाइमलाइंस बनाओ. व्हाई, अगर आज मैं आपको बोलूं कि भाई शुरू करते हैं और 4 महीने हैं,
आप पढ़ने लग जाओगे आपको पता ही नहीं चलेगा कब कितना पढ़ना है. यू शुड हैव अ स्टडी कैलेंडर फॉर वन मंथ, फॉर टू मंथ, फॉर थ्री मंथ. कैलेंडर होना बहुत ज्यादा जरूरी है. आज से अगर आप शुरू करने जा रहे हो, यू शुड मेक अ कैलेंडर कि मैं इस दिन तक ये सब्जेक्ट कंप्लीट कर दूंगा, इस दिन शुरू कर दूंगा एंड आई विल कंप्लीट एवरीथिंग बाय दिस डे. ये ड्यू डेट है. सिंस बीइंग इन अ प्रोफेशन ऑफ सीए, सीएस एंड सीएमए, हम लोगों के लिए ड्यू डेट्स बहुत मैटर करती हैं कि इस डेट तक ये चीज फाइल कर देनी है, इस डेट तक आईटीआर चली जानी चाहिए. तो सिमिलरली आपको भी यही करना है कि इस डेट तक मेरा लॉ का सब्जेक्ट खत्म हो जाना चाहिए, इस डेट तक मैं अकाउंट्स पढ़ लूंगी, इस डेट तक ये हो जाएगा, कैसे कैसे पार्ट्स में पढ़ूंगी. तो मेक अ कैलेंडर, अपने सिलेबस को, पूरे सिलेबस को पार्ट्स में डिवाइड करो. मुश्किल, इजी, ये वाले चैप्टर्स एक साथ, ये वाले चैप्टर्स अलग. स्टडी इन मिक्सचर, मिक्सचर खाते हैं ना वैसे ही स्टडी भी इन मिक्सचर ही करनी है. वन थ्योरी एंड वन प्रैक्टिकल एट वन टाइम. व्हाई आई एम सेइंग दिस, सम पीपल इन सीए वुड लाइक टू हैव दिस प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स मोर एंड इन सीएस स्टूडेंट्स लाइक टू हैव थ्योरी सब्जेक्ट्स मोर. सो यू शुड हैव अ कॉम्बिनेशन, स्टडी लॉ एंड स्टडी अकाउंट्स टुगेदर. व्हाई, इफ यू गेट बोर विद लॉ, स्टार्ट स्टडी अकाउंट्स. इफ यू बोर विद गेट बोर विद अकाउंट, स्टार्ट स्टडी लॉ. सो यू शुड हैव अ combination. Okay, make your personal notes. This is my request to all the students who are starting their career. Please don't rely on these notes given by professor only. Start making your personal notes based on the professor's note. Why I am saying this, जब आप एग्जाम देने जाओगे ना, आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज याद आने वाली है, दैट इज योर पर्सनल नोट. सीरियसली बता रही हूँ, जो प्रोफेसर्स लिख के देंगे, मैं लिख के दूंगी, आई एम श्योर कि वो बहुत अच्छे होंगे, 100% आपको इफेक्टिवली काम भी आएंगे. पर जो पर्सनल नोट्स की बात है ना, वो कुछ और ही है. तो ट्राई टू यूज योर ओन हैंड. लिखना भूल जाओगे वरना, यूज योर हैंड, यूज योर नोट्स. अच्छे पेन लाओ, अच्छी अच्छी चीजें लाओ, अच्छी अच्छी नोटबुक में प्यारा प्यारा लिखो. ठीक है, हाईलाइट इंपॉर्टेंट थिंग्स, यूज स्टिकी नोट्स. व्हाई आई एम फोकसिंग ऑन दिस हाईलाइटिंग, बिकॉज जो आप हाईलाइट करते हो एग्जाम से एक दिन पहले, पता है क्या होता है, बहुत सारी चीजें दिमाग में आ रही है, अरे यार ये लॉ का ये सब्जेक्ट भी है, ये भी है, वो भी है, वो भी है. बट जब आपने हाईलाइट किया होगा ना, हर चीज याद आने लगेगी, हर चीज याद आने लगेगी. ठीक है, आगे वेटेज के अकॉर्डिंग पढ़ो. ये आपको मुझे लगता है 12th से भी पता है, बट मैंने लिख दिया है कि जिसका ज्यादा वेटेज हो. मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ. इन आई वॉज इन सी एस एग्जीक्यूटिव एंड देर वॉज अ चैप्टर दैट वॉज कॉल्ड फेमा, फॉरन एक्सचेंज मैनेजमेंट. अभी आपको नहीं पता होगा अगर आपने पढ़ा भी है तो, बट फेमा जो था, आई यूज टू हेट दैट पर्टिकुलर चैप्टर एंड वो सबसे ज्यादा वेटेज का था. So what I did, I left the chapter. क्योंकि मुझे थी, मैंने वेटेज के हिसाब से नहीं पढ़ा. I read जो मुझे सबसे अच्छा लगा मैंने पढ़ लिया, and the complete paper was from that chapter only. So please वेटेज पे बहुत ध्यान देना. अब आते हैं MCQ hacks पे. Why I'm smiling with this word is MCQ hacks, क्योंकि हमारे इंडिया में और कहीं पे भी ना, पीपल वॉन्ट कि क्विक चीज मिल जाए, ईजी चीज मिल जाए. पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, बट कोई ऐसा ना बोलता ना राम, ऐसे कोई चुटकी बजाने वाला बता दो, ऐसा कोई जुगाड़ बता दो कि भाई फटाफट हो जाए, है ना, ऐसे ही होता है. पढ़ेंगे, सब कुछ करेंगे, बट हमें कुछ हैक्स भी चाहिए. तो आई हैव प्रिपेयर्ड अ हैक्स फॉर यू, बट वह ऐसे हैक्स नहीं है कि उसमें आपको पढ़ना ना पड़े, चीटिंग वीटिंग नहीं करानी. मैं चाहती हूँ कि ये ऐसे हैक्स हैं, अगर आप इसमें ले आओगे तो आपके MCQs बहुत अच्छे से हो जाएंगे, बहुत ईजी हो जाएंगे. जितने भी आप सी एस सी एस सी एम ए के फाउंडेशन एग्जाम्स होंगे, उसमें MCQs बहुत होते हैं, तो उसके लिए मैंने MCQ हैक रखे हैं. सी, इसमें कुछ हैक्स हैं जो एग्जाम में करने हैं, कुछ हैक्स हैं जो एग्जाम से पहले करने हैं. द फर्स्ट थिंग इज अंडरस्टैंड द क्वेश्चन प्रॉपरली. व्हाई आई एम सेइंग दिस, क्योंकि MCQ में ना हमें जल्दबाजी होती है, पता नहीं हड़बड़ी में होते हैं, ऐसा लगता है कहीं जा रहे हैं, है ना, लगता है ना कि कहीं पहुंचना है. सो वी डोंट रीड द क्वेश्चन properly, we just see the question and we just mark the answer. No, we don't have to do this. We have to read the question word by word and understand and what the question wants from us. So understand the question. Next, there are four options, like in KBC, A, B, C, D. ऐसा ही होता है. सबसे पहले abolish the wrong answers first. क्या करना है? A, B, C, D देखा.
सबसे बेकार लग रहा है, ये तो सुना ही नहीं है, ऐसे क्वेश्चन को अबॉलिश कर दो, गायब कर दो. अबॉलिश कर दिया रॉन्ग आंसर्स को, अब आगे बढ़ो. सबसे पहले हर आंसर को क्वेश्चन से लिंक करके देखो. सपोज मैंने आपसे एक बहुत ही बेसिक एमसीक्यू लेती हूँ, मैंने आपसे पूछा कि राम वेयर डू यू स्टे, क्वेश्चन क्या है राम वेयर डू यू स्टे, आंसर में एक में लिखा है दिल्ली, एक में लिखा है गुलाब जामुन, एक में लिखा है राजीव चौक, एक में लिखा है कुछ और. तो हर क्वेश्चन को आंसर के साथ इक्वेट करके देखना है, हर आंसर को क्वेश्चन से मैच करना है. क्या ये आंसर मैच होता है? होता है, होता है, होता है, अपने आप आंसर सामने आ जाएगा. सो आंसर हटाए और हर आंसर को चेक करके देखा. नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट, डू नॉट वेस्ट टाइम इफ यू आर नॉट गेटिंग द आंसर. होता क्या है, सबसे ज्यादा मैंने फ्रीक्वेंटली बच्चों में ये प्रॉब्लम देखी है, बच्चा एग्जाम के बाद बताते भी हैं कि दे व्हाट दे डू, दे कीप ऑन रीडिंग द सेम क्वेश्चन इफ दे आर नॉट इवन गेटिंग द आंसर. क्या होता है, क्वेश्चन देखा, आंसर नहीं आया, वॉट वी डिड, वी कीप ऑन रीडिंग, वी कीप ऑन रीडिंग द सेम क्वेश्चन. अरे नहीं है दिमाग में ही नहीं, हमने पढ़ा ही नहीं, आएगा ही नहीं, कहाँ से आएगा, भगवान थोड़ा से बोलेंगे कि नहीं नहीं आएगा, ऐसा नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, आएगा नहीं. तो उस क्वेश्चन को छोड़ दो, मूव अहेड, स्किप दैट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन हो जाए उसके बाद वापस आओ, उस सेम क्वेश्चन को देखो एंड सी कि क्या क्वेश्चन एक्चुअली रह गए हैं, क्या उसका आंसर बनता है. अगला, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं करती थी, आई वॉन्ट यू पीपल टू डू, मेक एमसीक्यूज. क्या होता है, जब हम पढ़ते हैं तो हम पढ़ते ही चले जाते हैं, हम लोग बिल्कुल दीन दुनिया से आगे निकल जाते हैं, वी डोंट थिंक कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, व्हाट इज द पर्पस ऑफ आवर स्टडी, व्हाट द पर्पस इज द, वी हैव टू क्लियर द एमसीक्यू, वी हैव टू टेक द एमसीक्यू. तो जब आप पढ़ रहे हो, व्हेन यू आर रीडिंग सम क्वेश्चन, लाइक व्हेन सपोज वी आर रीडिंग कॉस्टिंग एंड देयर इज अ चैप्टर कॉल्ड लेबर कॉस्ट, तो आप लेबर कॉस्ट की थ्योरी पढ़ रहे हो एंड यू केम टू नो दैट व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ लेबर, ठीक है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ लेबर, मेक कर एमसीक्यू ऑन योर ओन कि क्या क्वेश्चन इस पर्टिकुलर डेफिनेशन से निकलता है. इफ यू डू दैट, आपके पास एमसीक्यूज खुद ही रेडी होने शुरू हो जाएंगे. एंड प्लीज इस बात को मतलब गांठ बांध लो कि आप जो एमसीक्यूज बनाओगे, आई एम डैम श्योर उसमें से 50% क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे आपके एग्जाम में. दिस इज द रामबाण इलाज ऑफ योर एमसीक्यू हैक्स, एंड डू दैट, प्लीज डू दैट. एंड ये तो आपको सबको पता ही है, अगर जितना भी कॉम्प्लिकेटेड, जितना भी प्रैक्टिकल होता है उसे पहले सॉल्व कर लो, थ्योरेटिकल तो हो ही जाएगा. नाउ मैंने शायद बहुत ज्यादा बोल दिया है, नाउ इट्स योर टर्न, नाउ इट्स योर टर्न टू आस्क द क्वेश्चंस दैट यू हैव इन योर माइंड. बहुत सारे बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चंस पहले भी आ रहे थे, आई विल टेक द क्वेश्चंस फॉर अराउंड 5 मिनट्स एंड आई विल ट्राई कि आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, सारे क्वेश्चन के सारे जो माइंड में आ रहा है सब सॉल्व हो जाए. सो लेट्स हैव अ शॉर्ट ब्रेक हियर एंड यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस. Hello guys, now ma'am will now take your questions and we will have a small 10 minutes question answer session. And to ask your queries, you can type in the chat and raise your hand. So we can unmute you and then you can speak directly to Chandni ma'am. Okay, so this is the procedure. So please follow that. Any student who have any doubts or any questions, you can just type in the chat box and raise your hand so we can unmute you and then you can speak directly to the Chandni ma'am. So please raise your hands if you have any questions. Okay, so first question I'm taking based on the questions I've already received.
Till now, you can just send me a question. The first question is from Saurav, ma'am, which is for me, CS, or CMA, because I'm in job. This is the question of Saurav. Saurav, it wholly depends on you. The best person that can judge you is you only. So I want you to decide on the basis of the factors. Jo aap ek baar CS, CMA ke course structure ko dekho and see what suits you. All CS and CMA courses are equally good. It just based on you. CS covers the theory part more, law part more. CA covers the practical part more, and CMA covers the cost part more. So you should have see the websites of all these courses, and you should judge like what is the best for you. There is one question from Srisha that I would like to answer. Ma'am, I want to become a CS, so should I prefer online classes? My answer is complete yes. You want to become a CS, that is very, very nice question you have drafted. Like, I want to become a CS, that your goal is very clear that you want to become a CS. Now, should you prefer online classes? The answer is yes. If you are studying, why online classes is always better than offline is you can see your lectures from the convenience of your home. See, you don't have to travel. You don't have to stay in another city. You can simply have laptop in your hand and you can study from your bed. So how happening is this? So always prefer online classes. I'm always up for that. Okay, so we have a question from Jay. We are unmuting Jay. So you can ask your question. Not me, Jay. Yes, they're not even ask your question. Jay, you are not audible. Please rejoin, or you can type your question in the chat box. Till the time, I'll take some more questions from the chat box only. There is one question from iPhone. He's not given his name. So the question is, I want to be a CMA. Is it enough to join online classes? So the person who is asking, the iPhone, I'll name him iPhone. So iPhone, the only purpose is not to, you should join online classes, but don't just check for the classes. You should have to study from the lectures as well. Join this class of online and read, watch the lectures and make your own notes, refer to the author's book, refer to everything. If you want to be a CMA, study hard, work hard, and yes, please join the online classes as soon as possible because of time bahut kam hai, theek hai? And some more questions. Okay, so Raj is asking that, ma'am, please suggest a study plan. Okay, so Raj, your answer to the study plan will be covered in my next slides. And how many hours to study and what are important subjects? See, if you are, I don't know what course you are planning for, you are going CS, CS or CMA, but there are only 4 to 5 subjects in CS, CS as well as CMA, and every subject is equally important. How many hours to study? It wholly depends on you, how you grab that subject.
some people study only for 2 hours and just like pass in first attempt only. So it doesn't depend so how many hours, it is how much you gain in that hour. Okay, so if you're watching an online lecture, that 1 hour should be wholly in the lecture only. You should not be looking at your phone, ki aap phone bhi chala rahe ho, aap lecture bhi dekh rahe ho, aisa nahi karna hai. Study plan mein aapko is next mein cover karne hi wali hun, 100%. So study plan mein aapko bataungi, aaj kitne study karne aap pe depend karta hai, jitna zyada padhoge, aisa bhi nahi hai ki sirf padhte raho, but smart study karo. Agar aap 2 ghante bhi padh rahe ho, that 2 ghante will solely be depending on the CS foundation ki haan par padh rahe hain. उसमें और कोई आपके डिस्ट्रैक्शंस नहीं होने चाहिए. देयर इज वन क्वेश्चन आल्सो फ्रॉम जेले मैक्स 2. आई एम डूइंग जॉब एज वेल एज फ्रीलांसर, सो इज दिस सुपर प्रोफ कोर्स वेरी सफिशिएंट टू नॉट रीड ऑल टेक्स्ट बुक प्रोवाइडेड बाय ICSI? यस, एक्चुअली द सुपर प्रोफ कोर्स दैट यू विल बी वॉचिंग स्पेसिफिकली माय कोर्स एंड स्पेसिफिकली फॉर द कोर्सेज दैट आर बेस्ड ऑन द ICSI मॉड्यूल ओनली. सो क्या होता है कि ICSI मॉड्यूल में जो चीजें होती है ना, वी ट्राई टू कवर एज मेनी थिंग्स एज पॉसिबल इन द स्लाइड्स ओनली, कि आपको ICSI मॉड्यूल को देखना ना पड़े. पर मैं आपको ये बताऊंगी कि अगर आप जॉब कर रहे हो और फ्रीलांसिंग भी कर रहे हो और आपको पढ़ना है, तो आप सुपर प्रोफ्स का कोर्स देखिए, दैट विल बी होली सफिशियंट. एग्जाम में लास्ट में मौका मिले तो आपको क्या करना है, ICSI मॉड्यूल को देखना है, एंड यू विल बी वेरी हैप्पी टू सी कि सारी चीजें आपकी कवर हो चुकी होंगी, एंड आई एम गारंटिंग दैट. The next question is from Moto G5S. Which scanner is best for CS Foundation? See, there are two scanners that are very effective in the market. One is Suchita and one is Reliance. I have preferred many times Suchita, and Reliance is also equally good. You can go for any scanner, but scanner is must. So I hope all questions have been So ma'am will continue with the session on preparation tips. Okay. So let's move ahead. And now the most important question, jo maine bola tha ki mere dimag mein bahut aata tha, how to retain what you have studied. See, many of times you are starting your study in this month. Suppose you are starting from 1st of August. You are starting from 1st of August and this exam is in December and you have read the chapter in August. Kaise use retain kiya jaye? Ye sabse zyada mushkil hota hai, mere liye bhi bahut mushkil raha hai. Same experience mein jaise share kar rahi thi ki once what I did in executive only, I studied the entire module of ICSI that has been provided to me, and एग्जाम के टाइम पे मैंने रिवीजन नहीं की. व्हाई? क्योंकि मैं और कुछ एग्जाम्स भी दे रही थी, सो आई क्विट दैट रिवीजन, एंड मेरा पूरा ICSI मॉड्यूल पढ़ने का भी कोई बेनिफिट नहीं हुआ, बिकॉज आई वॉज अनेबल टू लाइक, कुछ माइंड में ही नहीं आया. सो हाउ टू रिटेन इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि क्या जो आपने पढ़ा है वो आपका अभी से लेके दिसंबर तक बिल्कुल कंप्लीट रहे, कभी भी कोई पूछे तो बिल्कुल माइंड में होना चाहिए. First thing, fully understand the concept from basics. See, mera padhane ka tarika hai, and what I believe in teaching is, you should not have this rattafication kind of thing in your life. Rattafication hona hi nahi chahiye. Jo log ratta maar ke pass hote hain, that are kamta ki fayda hai. You should understand the concept from base. Agar aap costing bhi padh rahe ho, ya phir agar aap accounts ka ek subject padh rahe ho, financial statement padh rahe ho, suppose, you should know why these financial statements are being made. Why this costing is being done? Why this law has been implemented? क्यों आया? कैसे आया? किस पे आया? You should understand the base. अगर आपका base clear है ना, अगर आपकी story picture clear है, हर चीज को picture की तरह पढ़ो. Why you are watching a picture? You are watching a law. तो उसको एक concept बनाओ, उसको पढ़ो. You will never completely forget the concept in your entire life. Explain the subject to someone else. This is the technique that I used to follow, and I want everyone, all of you to follow. आपके घर में छोटे भाई बहन होंगे, आपके फ्रेंड्स होंगे. अगर मान लो आज आपने एक पार्टनरशिप पढ़ा. पार्टनरशिप, वॉट इज पार्टनरशिप? मैंने पढ़ लिया, मुझे समझ आ गया. ट्राई टू एक्सप्लेन द सेम टू योर फ्रेंड. उसको बुरा लगेगा कि क्या यार पढ़ाई की बातें करता रहता है. छोटे भाई बहन को समझ ही नहीं आएगा. छोटा भाई बहन बोलेगा कि दीदी क्या बोल रहे हो, मुझे नहीं समझ आ रहा. बट
उसका बेनिफिट नहीं हो रहा, आप सोच रहे हो कि ओ हो यू आर शेयरिंग योर नॉलेज एंड ऑल, यू आर नॉट शेयरिंग योर नॉलेज, यू आर इंक्रीजिंग योर नॉलेज. व्हाई? क्योंकि जब आप किसी और को समझाओगे ना, द सेम बेस विल ऑटोमेटिकली मेक मोर क्लियर, द बेस विल ऑल मेक यू मोर अंडरस्टैंड. सो सब्जेक्ट किसी और को समझाने की कोशिश करो, रिवाइज एज मेनी टाइम्स यू कैन. व्हाई? अगर आप मंडे को कोई चीज पढ़ रहे हो ना, आई एम श्योर अगर आपने उसे रिवाइज नहीं किया, आप संडे तक उसे वापस फिर भूल जाओगे एंड फिर आपको स्क्रैच से शुरू करना पड़ेगा. देयर इज नो लॉजिक फॉर द सेम. सो ट्राई टू रिवाइज एज मेनी टाइम्स एज यू कैन. आज मेरे साथ एक टेक्निक जो मेरे को लगता है बहुत आपको बहुत इफेक्टिवली यू कैन यूज, यू स्टूडेंट्स कैन यूज, ट्राई टू कवर द एंटायर सिलेबस जो आपने कैलेंडर बनाया उसके अकॉर्डिंग रिवाइज करो. मंडे टू फ्राइडे पढ़ाई करो एंड संडे द फंडे शुड बी केप्ट फॉर 1-2 आवर्स टू रिविजन ओनली. संडे को मत पढ़ाई करो बट रिवाइज जरूर करो, बिकॉज रिवाइज करोगे तो बहुत बेनिफिट होगा. मेक नोट्स एज यू लाइक विद कलर्ड पेन मार्कर्स, आई यूज टू डू दैट, यू शुड ऑल्सो डू दैट. अपने पर्सनल नोट्स बनाओ, ज्यादा से ज्यादा नोट्स बनाओगे ज्यादा से ज्यादा रिटेन कर पाओगे. मेक चार्ट्स एंड डायग्राम्स, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. कि आपको एक चीज ही समझनी है, लॉ ही समझना है. ट्राई टू मेक द लॉ. पार्टनरशिप की बात जैसे मैं कर रही थी, वॉट इज द नेम ऑफ दैट, वेन इट केम इन टू फोर्स, हाउ मेनी पार्टनर्स आर रिक्वायर्ड इन अ पार्टनरशिप फर्म, वॉट इज द मिनिमम, वॉट इज द मैक्सिमम. शुड मेक अ डायग्राम जैसे साइंस में बनाते थे ना, ट्राई टू यूज दैट साइंस इन योर सी ए सी एस. सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग प्रैक्टिकली, ये तो जैसे रामबाण की बात कर रहे हैं ना आज हम, तो दिस इज द रामबाण. मैंने आज तक कोई भी चैप्टर प्रैक्टिकली एक्सप्लेन किए बिना नहीं पढ़ाया. आई डोंट इवन नो कि कैसे पढ़ाते हैं, कि बिकॉज द वंस यू स्टार्ट इमेजिनिंग द सिचुएशन, वंस यू स्टार्ट थिंकिंग प्रैक्टिकली कि यार ये आया क्यों था, वाई वी आर स्टडिंग दिस, सिर्फ रट्टा नहीं मारना कि हाँ भाई पढ़ा रहे हैं. यू शुड गो इन टू दिस डीप कि क्या है इसके पीछे, क्यों करा रहे हैं ये सब. तो यू शुड थिंक प्रैक्टिकली, अपने लिए सोच के रख लो. अगर आपने ये सारी चीजें कर ली ना, आई एम श्योर आप उनसे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा कि whether you are retaining that thing or not. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ कम्स टाइम टेबल. टाइम टेबल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एज मेनी ऑफ यू शुड हैव नोन. स्कूल में भी टाइम टेबल होता था पर हम फॉलो नहीं करते थे. फिर हमने 11-12 में पढ़ाई करने के लिए टाइम टेबल बनाया बट हम उसे फिर भी फॉलो नहीं करते थे. बट टाइम टेबल एक ऐसी चीज है जो कभी किसी ने फॉलो नहीं किया. बट बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ सी ए सी एस सी एम ए, क्या है हमारे मन में जो आता है ना कि हमें टाइम टेबल बनाना है, तो एटलीस्ट थोड़ा तो फॉलो करो. मैंने ये नहीं बोला कि हर चीज एकदम ऐसे ही, मतलब होता है ना कि पढ़ाई में ही लग जाओ, दुनिया सारी भूल जाओ. यू डोंट हैव टू डू दैट. व्हाई? बिकॉज आप बस ऐसा नहीं है कि माइंड को तो बिल्कुल एकदम आराम से, बिल्कुल आपको करना है आराम से करना है. सो फर्स्ट थिंग, टाइम टेबल, चेक हाउ मेनी डेज. अगर आप 1st August से स्टार्ट कर रहे हो, चेक हाउ मेनी डेज आर लेफ्ट, नॉट मंथ्स, चेक फ्रॉम हाउ मेनी डेज आर लेफ्ट, बिकॉज वन मंथ डे इज वेरी वेरी क्रूशियल फॉर यू. एक एक दिन की पढ़ाई मिस हो जाने की वजह से अटेम्प्ट छूट जाता है. यू कैन आस्क द प्रोफेसर. सो चेक हाउ मेनी डेज आर लेफ्ट. नेक्स्ट, डिटेल्ड प्लान बनाओ जो आपको सूट करता है. अब कोई मुझे पूछेगा कि अभी एक स्टूडेंट ने मुझसे क्या पूछा कि मैम टेल द स्टडी प्लान, है ना. बेटा स्टडी प्लान मैं नहीं बताऊंगी, स्टडी प्लान आप बताओगे. दैट सूट्स यू. आई डोंट नो व्हाट इज द रूटीन फॉर यू. आई नो माय रूटीन. आई कैन मेक अ स्टडी प्लान फॉर माय सेल्फ. आई डू दिस एट दिस टाइम, तो मैं अपने हिसाब से बनाऊंगी. आई प्रिफर स्टडिंग इन नाइट सो आई एंजॉय इन मॉर्निंग. Some people study in morning and enjoy their nights. So make a study plan according to you. ऐसा नहीं कि अपने हिसाब से नहीं बना के किसी और के study plan को copy मार रहे हैं. यहाँ copy नहीं चलेगी. आराम से तसल्ली से बैठो, देखो कि इस घंटे, मतलब पहले तो ये देखो कि किस घंटे लोग मुझे परेशान नहीं करते. बहुत सारे बच्चे कॉल्स मैसेजेस ये व्हाट्सएप, जब मेरे को सबसे कम व्हाट्सएप आने हैं या जब मैं व्हाट्सएप अवॉइड कर सकता हूँ, जब मैं इंस्टाग्राम अवॉइड कर सकता हूँ, मेक दैट 2 आवर्स कि हाँ इस टाइम मैं इस सब्जेक्ट को इतना घंटा दूंगी. ट्राई टू गिव एटलीस्ट 1 आवर टू 1 सब्जेक्ट इनिशियली. शुरू में पढ़ाई में टाइम लगेगा. रात को लेके बैठो, अगर आप सुबह पढ़ते हो तो सुबह उठ के पढ़ो. जैसा आपको अच्छा लगा है वैसा पढ़ो, बट प्लीज पढ़ो. नेक्स्ट, प्लान फॉर रिविजन एज वेल. अब बच्चे क्या करते हैं, प्लान तो बना लेते हैं, दिसंबर तक का बना लेंगे. नो, दिसंबर से पहले जो नवंबर है ना, दैट इज
आप नवंबर का ना मंथ का नाम काट दो कैलेंडर में से और उसको लिख दो रिवीजन. क्यों? दिसंबर तक आते आते जो आप पढ़ोगे ना सब ऐसे गायब होता चला जाएगा. सो द नवंबर मंथ इज नॉट नवंबर, नाउ इट्स रिवीजन. ठीक है, तो रिवीजन के लिए प्लानिंग करो. अगर आपका सीए है तो प्लीज नवंबर से पहले वाला मंथ आपका रिवीजन है. इफ अनेबल टू इम्प्लीमेंट, जो सबके साथ होता है भाई, ह्यूमन नेचर है, नहीं फॉलो होता. जो भी लिख दिया जाए वो हमसे फॉलो नहीं होता. तो वॉट वी हैव टू डू, अगर हमसे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, सपोज आई एम अनेबल टू इम्प्लीमेंट, ऑल्टर करो. मुझे पता चला था पहले आई थिंक थॉट दैट 4 to 5, 4 to 6 इज माई एग्जैक्ट टाइम जिसमें मैं पढ़ सकती हूँ. After that, मुझे पता चला यार 4 से 6 तो मेरे दोस्त आ जाते हैं, I can't study at that time, मुझे तो distraction होती है. तो change the time to 6 to 8. So अपने accordingly अगर implement नहीं होता है तो इसे alter भी कर दो. अब ये जो मैंने गलती की थी आपको नहीं करनी, don't only add your favorite topics. क्या होता है, मैंने क्या करा था, favorite करते करते पढ़ लिया, important topic डाला ही नहीं. ठीक है, तो आपको ये नहीं करना है. किसी को law पसंद है तो उसको थोड़ा सा ना होता है ना 2 घंटे लॉ पढ़ा तो बीच में अकाउंट्स ले आए, क्योंकि अकाउंट्स बोरिंग है, फिर बोरिंग लगने लगा तो फिर से लॉ ले आए. तो यू शुड हैव अ मिक्सचर. ये मैंने आपको बता ही दिया, शुरू में टाइम टेबल होगा पढ़ाई का, बाद में टाइम टेबल होगा रिवीजन का. अब बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज थी ऑनलाइन क्लासेस को लेके, दिस स्लाइड विल कवर ऑल योर डाउट्स. सबसे पहले फर्स्ट थिंग दैट एवरीवन इज आस्किंग मी कि इज ऑनलाइन क्लासेस इफेक्टिव, द आंसर इज यस, completely yes. Online classes are much more better than offline classes. I have also taken online classes. Initially maine offline classes li thi but I was not satisfied. Reason bata deti hu, jo offline classes hoti hain usme batch sizes bahut zyada bade hote hain, itne bade hote hain, itne huge hote hain that the teacher might not be knowing you. Seriously I am telling you ki teacher aapko janega bhi nahi. You are sitting in one corner, itni bheed mein you are sitting. The teacher don't know you, you don't know teacher. 1 ghante aapko log lecture leke chala jayega. Sometimes they don't even come. So offline classes hoti hain jisme aapko physically jana hota hai, seriously they are pain because teachers don't understand how much these hours are important for us. We are giving 3 hours, so we want 3 hours, we want that 3 hours for us. तो ऑफलाइन कोर्सेज में बहुत प्रॉब्लम होती है. ऑनलाइन में एक बहुत बड़ा फायदा यही है कि यू आर, इफ यू आर वॉचिंग आर लेक्चर 1 hour, दैट कम्प्लीटली 1 hour इज योर्स. टीचर इज गिविंग दिस लेक्चर एंड यू आर ओनली वॉचिंग दिस. तो इसमें ये नहीं है कि टीचर कहीं भाग जाएगा बीच में, ऐसा कुछ नहीं होने वाला. कम्प्लीटली टीचर आपका है, आप उतना, और कोई भी क्वेरी सॉल्व करने के लिए वी आर ऑलवेज देयर फॉर यू. तो आप कभी भी इस चीज के लिए, मतलब होता है ना कि यार कैसे होगा, पढ़ पाएंगे, बस एक चीज आपको दिमाग में रखनी है लेक्चर्स देखते टाइम, दैट यू डोंट हैव टू लाइक कि दिस कि देख लेंगे. ये जो लेंगे वाला वर्ड होगा ना कि कर लेंगे, देख लेंगे, हो जाएगा, ये नहीं करना. लेक्चर लिए हैं, ऑनलाइन क्लास लिए हैं, तो प्लीज जैसे ऑफलाइन में देखते हैं ना रोज रोज, ऑफलाइन जाते हैं रोज जाते हैं, वैसे ही ऑनलाइन को भी रोज देखो. दैट इज माई वन रिक्वेस्ट. चलो हाँ, एक और बेनिफिट ऑनलाइन क्लासेस का, रिपीट कर सकते हो लेक्चर. अब मैं जिस ऑफलाइन क्लासेस में चढ़ती थी, मैंने कोई चैप्टर मिस कर दिया, वो चैप्टर मैंने आज तक मिस किया हुआ है. मतलब अगर मैंने कोई चैप्टर मिस कर दिया, सपोज इन माय सीएस एग्जीक्यूटिव दैट चैप्टर इज स्टिल मिसिंग, मतलब मेरे को आज तक उसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिला. क्यों? क्योंकि लेक्चर्स रिपीट नहीं होते. बट द वन थिंग दैट इज वेरी वेरी बेनिफिशियल फॉर दिस कि लेक्चर्स रिपीट करो, जितना मर्जी रिपीट करो, 10 बार देखो, 50 बार देखो, कोई नहीं रोकता. क्लियर योर डाउट एज एंड व्हेन दे अराइज. यू हैव बीन प्रोवाइडेड द नंबर्स ऑफ द प्रोफेसर्स. अब पर्सनली बात करो, एवरी टीचर इज वेरी हैप्पी टू सॉल्व योर क्वेश्चंस. सो डाउट अपने दिमाग में बोझ नहीं रखना, डाउट करो, छोटे हो बड़े हो डाउट करो. और ऐसा नहीं कि मेरे डाउट, ऑफलाइन में ये भी होता है कि यू कांट आस्क द डाउट. क्या होता है कि यार ये क्या सोचेगा, या साथ वाला क्या सोचेगा कि यार इसने तो ऐसा डाउट पूछ लिया, इतना बेकार डाउट. बट यहाँ पे क्या है, पर्सनली प्रोफेसर से बात करो, जो डाउट है पूछो. सारे डिटेल, जैसे मैं आज बोल भी रही हूँ ना, मैंने बहुत सारी चीजें बोली हैं जो स्लाइड्स में नहीं है. सम माइट बी नोइंग नोटिंग दैट, किसी ने सुनी होगी, किसी ने ऐसे उड़ा दी होगी ऊपर से, ऑल क्लियर कर दिया होगा. नहीं, जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल लेक्चर में हो रहे हैं, नोट डाउन प्लीज, नोट डाउन एवरीथिंग. प्रैक्टिस द क्वेश्चंस अगेन एंड अगेन, ये तो है ही. यूज स्कैनर, मैंने बताई दिया, एक सुचिता का आता है, एक रिलायंस का आता है, यूज दैट स्कैनर.
सैंपल पेपर्स यूज करो, लेक्चर देखो, क्वेश्चन सॉल्व करो, लेक्चर देखो, क्वेश्चन सॉल्व, तभी तो पता चलेगा कि यह लिंक बन रहा है कि नहीं बन रहा है. तो यू शुड नॉट ओनली वॉच, यू शुड ओनली डू. इम्प्लीमेंट करना बहुत ज्यादा जरूरी है. पॉज द लेक्चर एंड रीड फ्रॉम बुक ऑल्सो. ये मेरा रामबाण इलाज है, जैसे हर चीज में मेरा एक रामबाण इलाज है, ये भी है. यू शुड पॉज द लेक्चर. क्यों? अब मान लो मैंने ही पढ़ाया पार्टनरशिप की, मान लो मैंने राइट्स पढ़ाए पार्टनर्स के, मैंने पढ़ा दिए, मुझे पॉज कर दो, पॉज कर दो और बुक खोलो, बुक में देखो क्या वो चीज लिखी है, क्या मुझे बुक से पढ़ना आ रहा है, बुक से पढ़ना आ रहा है, यस यस यस, ठीक है, पॉज, अनपॉज करो और फिर से देखो. तो पॉज रीड, पॉज रीड, पॉज रीड, दिस इज योर मोटो इन योर लाइफ. चलो अब बहुत सारा भाषण हो गया है. नाउ देयर आर टू स्लाइड्स फॉर यू जो आपके लिए है. आई वॉन्ट कि आप उस पर मतलब अमल करो. वॉट आर दीज? आई एम पॉसिबल में क्या है? पॉसिबल, एवरीथिंग इज पॉसिबल. इम्पॉसिबल इटसेल्फ सेज आई एम पॉसिबल. तो वॉट आई वॉन्ट कि कोई भी चीज ये मैं सोचो यार ये तो मैं कर नहीं पाऊंगा. दिस स्टेटमेंट इज वेरी बैड. जो आप ये स्टेटमेंट बोल रहे हो ना कि दिस थिंग आई कांट डू, there is nothing in your life, there is nothing in your this world that you can't do. You can do everything. I can do everything, you can do everything, and there is no one jo aapko bol sake ki yaar aapse nahi hoga, yaar tujhse hoga nahi. Ye jo word bole na usko aise cut off kar do, usko bol do ki bhai main karke dikhaunga. Theek hai? Next, ye aap khud padho. Instead of giving myself reasons why I can't, I give myself reasons why I can. Kya hota hai? जब हम नहीं करना चाहते तो हम क्या बोलते हैं? यार ये मुझसे होगा नहीं ना क्योंकि मैं तो क्लासेस जाता हूँ, ये मुझसे होगा नहीं ना क्योंकि मैं तो जॉब करता हूँ, ये मुझसे होगा नहीं ना क्योंकि मेरे घर में तो फैमिली मेंबर्स बहुत सारे हैं. देयर इज अ प्लेंटी ऑफ रीजंस दैट यू हैव एंड नाउ वी कैन डू इट. विद दिस द लेक्चर हैज बीन फिनिश्ड. You can note down my number and you can contact for any kind of query you can have. Thank you. Yes, students. So, do you have any questions? You can ask. I guess there is no other question. So, fine, so we are ending this session. Thank you, ma'am. Thank you so much, and thank you all students.